एक छोटी सी चिड़िया थी। वो रोज अपने घोंसले से बाहर झांकती थी। नीचे बहुत गहराई थी और उसे उड़ने से डर लगता था। चिड़िया सोचती, अगर मैं गिर गई तो? तभी हवा धीरे से बोली, डर मत, अपने पंखों पर भरोसा रखो। चिड़िया ने हिम्मत की। उसने आंखें बंद की और छलांग लगा दी। पहले वो डगमगाई, फिर उसके पंख खुले और देखते ही देखते वो उड़ने लगी। आसमान बहुत बड़ा था, लेकिन उसकी हिम्मत उससे भी बड़ी थी। डर के आगे ही जीत होती है। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।